हेलो गाइस, नमस्ते। कैसे हो? स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। ये रहा मेरा आज का नया ब्लॉग। देखो यहाँ का वेदर कितना अच्छा दिखाई पड़ रहा है। इतने अच्छे अच्छे झरने यहाँ बहते हैं। पूरा कोहरा लगा पड़ा है, कुछ नहीं दिखाई देता है गाइस। ये मेरी बाइक है, उसके आगे कुछ भी नहीं दिखता है। यहाँ नाले के अंदर बहुत सारी गाड़ियाँ हैं, परंतु कुछ भी दिखाई नहीं पड़ता। इतना अच्छा मौसम हो रखा है यहाँ का। इतनी गाड़ियाँ आ रही हैं यहाँ का आनंद उठाने के लिए। लेकिन आज बदकिस्मती से ऐसा हुआ है कि पूरा फॉग से भरा पड़ा है, मानो बादलों के अंदर आ चुके हैं। ये देखो गाइस, इतनी पब्लिक है यहाँ, इतनी पब्लिक है, कोई नहीं दिखाई देता। ऐसा लग रहा है बादलों में सब खो चुके हैं। देखो कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा। एक गाड़ी जा रही है, बस इतना ही दिखाई पड़ता है। उसके आगे कुछ भी नहीं दिखाई देगा, खाली लाइटों के सहारे गाड़ियाँ चलानी पड़ती है। गाइस यहाँ जो भी आएगा ज़रा संभल के आना, क्योंकि यहाँ फॉग से रास्ते दिखते नहीं है। इसी के चलते बहुत सारे एक्सीडेंट हो जाते हैं। कभी भी हो, मौसम खुला रहेगा तो ही आना। नहीं तो नहीं आओगे तो भी चलेगा। धन्यवाद।